कूलिंग कॉइल को फ्लशिंग करने जा रहे हैं। ये है CTC, इससे हम कूलिंग कॉइल को फ्लशिंग करेंगे। कैप लोरी में हमने इनर भी लगाया। हम दूसरे कंप्रेसर के थ्रू फ्लशिंग कर रहे हैं। यहाँ पर है दूसरा कंप्रेसर। जितना बढ़िया फ्लशिंग होगा उतना बड़ा कूलिंग होगा। ये तोशिबा का रेफ्रिजरेटर है। जब तक ये ऑपरेटर कॉइल ड्राई ना हो जाए पूरी तरह से, तब तक हम फ्लशिंग करेंगे इसको। फ्लशिंग का मतलब ये नहीं कि हमने CTC डाला बस ज्वाइन करना है, ऐसा नहीं। जब तक कि ये सब जो देख रहे हैं ऑयल निकलना बंद ना हो जाए, CTC जब तक सिर्फ ड्राई एयर आना चाहिए फ्लशिंग करने के दौरान। इसको कम से कम 1.5 से 2 घंटा लगता है फ्लशिंग करने के लिए।
बढ़िया काम जोरदार है। सर मैंने काम कर दिया वरना तो रिटर्न आ जाए तो 80% का नहीं होने देता तो दूर पड़ा तो बेटा चला तो बोलना चाहिए तो देख ना बोल गाड़ी चढ़ा रही 1200 वीडियो से सब्सक्राइबर से कोई जानकारी देगा ये सीटीसी डाला है अंदर। जब तक सीटीसी आना खत्म ना हो जाए तब तक फ्लशिंग करने का इसको। जितना सर्विसिंग फ्लशिंग होगा उतना ही बेहतर कूलिंग होगा। आठ मिनट हो गया 8 मिनट। खाना तो हो गया अभी जस्ट 5-10 मिनट पहले खाया। हेलो हेलो हाँ पहुँचले हमने इसको बाहर से कंडेंसर कॉइल लगाया है, इसलिए कि इसमें कंडेंसर कॉइल इंटरनल केस था। हमने इसमें 14 का कंडेंसर कॉइल लगाया है, देख सकते हैं 14 का कंडेंसर कॉइल है। लीकेज होने के बाद दूसरा ऑप्शन ये है कि हम बाहर से कंडेंसर कॉइल लगाएं या तो फिर नया फ्रिज लेने का। दो ही ऑप्शंस।
कम होते जा रहे हैं सीटीसी। जब तक फ्लशिंग करना है तब तक सीटीसी आना बंद ना हो जाए। सीटीसी ऑयल सब जो भी है मॉइस्चर सब बाहर निकलने के बाद बेहतर करेंगे। हम फिर से डालेंगे सीटीसी। कंडेंसर कॉइल हमने फ्लशिंग किया ऑलरेडी, अभी खाली इवेपोरेटर कॉइल बाकी है। उसके बाद हम गैस चार्ज करेंगे इसे। अभी हम कैप लगाएंगे ड्रायर को वेल्डिंग करने वाले। फ्लशिंग करने में कम से कम 1.5 से 2 घंटा लगता है। ऐसा नहीं कि सीटीसी डाल दिया फ्लशिंग हो गया। तो अभी फ्लशिंग हो चुका है। अभी पिस्टन लाइन को पॉइंट किया जा रहा है। तो जब हम वैक्यूम करें गैस चार्ज करेंगे। हमने इसमें गैस 134 गैस डाल दिया है।
बैक प्रेशर स्टैंडिंग प्रेशर 70 है। इसको भी हम चालू करने वाले हैं कंप्रेसर को। हमने इसके अंदर गैस डाल दिया है 24। स्टैंडिंग प्रेशर हमने 5 डाला है। इसको भी हम चालू करने जा रहे हैं। फ्लैशिंग करने में कम से कम 1 से 1.5 घंटा लगता है। जितना बेहतर फ्लैशिंग होगा उतना ही बेहतर कूलिंग होगा। ऐसा नहीं कि हमने सीडीसी डाल दिया और बस जॉइन कर दिया तो फ्लैशिंग हो चुका है। फ्लैशिंग जब तक करना है तब तक कि सारा वाइल सारा मॉइस्चर बाहर ना निकल जाए तब तक फ्लैशिंग करना है अभी। और वैक्यूम हमने 15 मिनट हमने वैक्यूम किया इसको, उसके बाद ही हमने गैस डाला है। कंडेंसर हीट हो चुका है। वैक्यूम कम से कम 15 मिनट करना चाहिए। हमने वैक्यूम कंप्रेसर के लिए इस्तेमाल किया था, दूसरा कंप्रेसर हमने वैक्यूम किया है। और फ्लैशिंग कम से कम 1 से 1.5 घंटा फ्लैशिंग करना है, जब तक कि सारे वाइल्स सीडीसी फ्लैशिंग के द्वारा बाहर ना निकल जाए। हम तो ऐसा ही फ्लैशिंग करते हैं और गैस चेंज करते हैं। हमने थर्मामीटर लगाया है इसमें। कूलिंग होता जा रहा है। 24 और ये है रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट 26/7। तो कम से कम 3 घंटे में पूरा कूलिंग हो जाएगा। प्लस 6 रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट आना चाहिए। 2 से लेके 6 तक ओके माना जाता है। (20.1) फ्रीज़र टेम्परेचर कम होते जा रहा है। रेफ्रिजरेटर 25.8 टेम्परेचर कम होते जा रहा है। कम से कम 3 घंटा लगेगा पूरा कूलिंग होने में। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। गॉड ब्लेस यू। 3 घंटा अब तक मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको नींद आने लगेगा मेरा वीडियो देख के। इसके लिए मैं अभी बंद कर रहा हूँ। थैंक यू।